चलो बच्चों, आज जोड़ना सीखते हैं। एक बैठी चिड़िया कर रही थी शोर, एक और आ गई, हो गई अब दो। दो बैठी चिड़िया बजा रही थी बीन, एक और आ गई, हो गई अब तीन। तीन बैठी चिड़िया खा रही थी अचार, एक और आ गई, हो गई अब चार। चार बैठी चिड़िया कर रही थी नाच, एक और आ गई। बोलो बच्चों, कितनी हो गई अब? 5।